इंडियन रेलवे के 3 ऐसे नियम जो आपको ज़रूर पता होना चाहिए। और आखिरी नियम सबसे महत्वपूर्ण है, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। नंबर 1, अगर किसी कारण से आपकी ट्रेन छूट गई है तो आप ऐसी स्थिति में रिफ़ंड क्लेम कर सकते हैं। इसके लिए आपको टिकट डिपॉजिट रिसिप्ट फाइल करना पड़ेगा। उसके बाद अपने टिकट किराए का 50% तक आपको रिफ़ंड कर दिया जाएगा। नंबर 2, ट्रेन में मिडल बर्थ में भी सोने का एक तय नियम दिया गया है, जिसके मुताबिक आप रात में 10 बजे से लेकर सुबह 6 बजे तक ही मिडल बर्थ खोल के सो सकते हैं। इसके बाद आपको बर्थ नीचे करनी होगी ताकि बाकी यात्री बैठकर यात्रा कर सके। नंबर 3, इस नियम के बारे में बहुत कम यात्रियों को पता होता है। रात 10 बजे के बाद टिकट एग्जामिनर किसी यात्री को परेशान नहीं कर सकता है। वो सुबह 6 बजे से रात 10 बजे तक ही यात्रियों का टिकट चेक कर सकता है। सोने के बाद किसी को भी परेशान नहीं किया जा सकता। लेकिन अगर आपने 10 बजे के बाद ही यात्रा शुरू करी है तो इस केस में ये नियम लागू नहीं होगा।